बताइए, जो पुलवामा में शहीद हुए उनको पेंशन नहीं है, जो देश की सुरक्षा कर रहे हैं उनको पेंशन नहीं है, ऐसे ठोक के अपने सांसद और विधायकों को पेंशन दे देते हैं। अटल बिहारी वाजपेयी जी पुरानी पेंशन लेके चले गए, तो पुरानी पेंशन कोई सामान्य विषय नहीं है, ये कोई चर्चा का विषय नहीं है। हमारे यहाँ तो कहा जाता है कि जो पुरानी पेंशन है ना, वो बच्चों की पढ़ाई है, माँ की दवाई है, राखी की बधाई है। तो माननीय प्रधानमंत्री जी से निवेदन है कि रात को 8 बजे आप बहुत आते हैं, एक बार रात को 8 बजे और आए, क्योंकि इनका सारा काम रात को 8 बजे होता है। सर्जिकल स्ट्राइक भी 8 बजे, नोटबंदी भी 8 बजे। तो मुझे विश्वास है कि एक दिन रात को 8 बजे आवे। और जो सबसे लोकप्रिय नेता बन रहे हैं, तो लोकप्रिय नेता जब तक शिक्षक और कर्मचारी नहीं मानेगा। और तो बड़े खेद की बात है कि शिक्षक और कर्मचारी सड़कों पर है। शिक्षक तो राष्ट्र का निर्माता होता है ना, और कर्मचारी सरकार की योजना को जनता तक पहुंचाता है।